हेलो फ्रेंड्स, मैं एक बाइसिकल पावर वॉशिंग मशीन बनाया हूँ। ये बिना इलेक्ट्रिसिटी की चलती है और इससे पानी की बचत और एक्सरसाइज भी हो सकता है, पानी की बचत हो सकती है। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक ड्रम चाहिए, जाली चाहिए, 2 बाल्टी का ढक्कन चाहिए, एक फेविल चाहिए और एक साइकिल चाहिए। इसे बनाना बहुत आसान है। इसके लिए आप इसको काट लीजिए। इसके बाद काटने के बाद इसके अंदर जाली डाल दीजिए, बाल्टी का ढक्कन डाल दीजिए, बीच में एक रॉड डाल दीजिए। इससे आपका एक्सरसाइज भी हो जाएगा, पानी की बचत भी हो जाएगी और कम टाइम में ज़्यादा कपड़ा भी धो सकते हैं। और पानी को निकालने के लिए यहाँ पानी डालिएगा, डिटर्जेंट डालिएगा और फिर यहाँ से कपड़ा डाल दीजिएगा। कपड़ा डालने के बाद इसे पैक कर दीजिए। उसके बाद इसको पैक कर दीजिए। फिर यहाँ बैठिए, फिर पैडलिंग कीजिए जिससे ये जाली घूम रही है। इससे फिर पानी में कपड़ा घूमेगा, कपड़ा घूमने के बाद कपड़ा धुलने लगेगा। फिर आप गंदा पानी को यहाँ से निकाल लीजिए, पूरा पानी गिरा दीजिए। उसके बाद फिर इसको लगा दीजिए और उसके बाद फिर कपड़ा को फिर डाल दीजिए। जैसे कपड़ा को सुखाना हो तो फिर कपड़ा इसके अंदर डाल दीजिए। डालने के बाद फिर इसको बंद कर दीजिए। फिर पैडलिंग कीजिए। अब आइए मैं इसका यूज करके दिखा रहा हूँ। अब इसमें थोड़ा डिटर्जेंट डाल दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। पानी आधा से भी कम रहे। उसके बाद कपड़ा डाल दीजिए, फिर जाली पैक कर दीजिए। अब बैठ के चलाना है। देखिए कपड़ा धुलने लगा, जाली घूम रही है, कपड़ा अंदर है। देखिए कपड़ा कैसे चल रहा है। देखिए अब कपड़ा कैसे धुल चुका हुआ है। ये देखिए। उसके बाद अब गंदा पानी यहाँ से निकाल दीजिए। ऐसे पूरा पानी निकाल दीजिएगा। अगर आपको मेरा मॉडल पसंद आया हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल पे छोटा डॉन और लाइक कर सकते हैं।